एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में विभिन्न जातियों, धर्मों और संस्कृतियों के लोग साथ साथ रहते थे। गांव का नाम था संगमपुर, जहां हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई सब आपस में भाईचारे के साथ रहते थे। गांव का सबसे बड़ा पर्व था संगम महोत्सव, जिसे पूरे गांव के लोग मिलकर मनाते थे। हर साल की तरह इस बार भी संगम महोत्सव की तैयारी हो रही थी। लोग अपने अपने घरों से सामग्री लाकर गांव के मैदान को सजाने में जुटे थे। इस महोत्सव का उद्देश्य गांव की एकता को दर्शाना था, जहां सभी धर्मों और जातियों के लोग मिलकर एक साथ काम करते थे। लेकिन इस बार गांव में एक नई बात हुई। गांव के कुछ बाहरी लोग आए, जिन्होंने यहाँ के लोगों के बीच दरार डालने की कोशिश की। उन्होंने कहा, तुम लोग अलग अलग धर्मों से हो, तुम्हारी प्रथाएं अलग हैं, तुम्हारे रीति रिवाज अलग हैं, तुम कैसे एक साथ महोत्सव मना सकते हो। कुछ गांव वालों के मन में शक पैदा हुआ और वे सोचने लगे कि शायद वे सही कह रहे हैं। एक दिन गांव के चौपाल पर बहस छिड़ गई। गांव के बुजुर्ग रामलाल जी ने देखा कि गांव के लोग आपस में लड़ने लगे हैं। उन्होंने सभी को शांत कर रहने का आग्रह किया और बोले, हमारा गांव सदियों से अनेकता में एकता की मिसाल है। हमारे बीच भले ही भाषा, धर्म और रीति रिवाज अलग हों, लेकिन हमारे दिल एक हैं। हमने हमेशा एक दूसरे के सुख दुख में साथ दिया है। अगर हम अलग अलग होते तो क्या हम इतने सालों तक एक साथ शांति से रह पाते। रामलाल जी की बातें सुनकर गांव के लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ। वे समझ गए कि बाहरी लोग उन्हें तोड़ना चाहते थे। उन्होंने फैसला किया कि वे एक बार फिर अपनी एकता का प्रमाण देंगे। गांव के सभी लोग मिलकर संगम महोत्सव की तैयारियों में जुट गए। महोत्सव के दिन गांव का मैदान रंग बिरंगे कपड़ों, फूलों और झंडों से सजी हुई थी। सभी धर्मों के लोग एक साथ बैठकर भोजन कर रहे थे और बच्चों ने मिलकर नाटक किया, जिसका विषय था अनेकता में एकता। इस नाटक में दिखाया गया था कि चाहे लोग अलग अलग धर्मों और संस्कृतियों से हों, पर जब वे एक साथ काम करते हों तो समाज मजबूत बनता है। नाटक के अंत में सभी दर्शक खड़े होकर तालियां बजाने लगे। महोत्सव के बाद गांव के लोग और भी ज़्यादा एकजुट हो गए। संगमपुर गांव की यह कहानी इस बात का प्रमाण है कि जब लोग एकजुट होते हैं तो कोई भी शक्ति उन्हें तोड़ नहीं सकती। विविधताओं के बावजूद आपसी प्रेम और सद्भाव ही सब